7-8 साल पहले जो विचार आया था कि मशीनें गायब होती जा रही हैं, तो इन्हें संग्रहित किया जाए ताकि एक आने वाली पीढ़ी के लिए एक अच्छा संदर्भ बने। जो आज मोबाइल और कंप्यूटर पे जो जनरेशन है वो उनको मालूम हो कि ये इस तरह से डेवलप होते होते ये टेक्नोलॉजी टाइपराइटर से चल के यहाँ आई है। जी, करोना ये एक पोर्टेबल मशीन है और ये 1913 का मशीन है और ये अधिकतर जो ऐसी जगह जहाँ फौज में रिपोर्टिंग होती थी फील्ड से, वहाँ पर प्रयोग में ज़्यादा लाई गई है।